हेलो गाइस, कैसे आप सब। वेलकम बैक टू एसटी व्लॉग्स। क्या हाल चाल है। शोर बहुत है इसलिए मुझे पास होकर बोलना पड़ रहा है। सो गाइस, मेरे हुलियों पे बिल्कुल नहीं जाना आपने। और मैं इधर जो हूँ इस वक्त टेंपल रोड पे हूँ। कुछ मैं खाने आया हूँ। सॉरी, वो डिस्टर्बेंस हो गई थी। खैर, कुछ खाने आया हूँ मैं। और देखते हैं, अभी तो मैं चल रहा हूँ इधर, तो देखते हैं क्या खाते। कुछ जगह मिलती है फिर मैं आपको बताता हूँ। ये मैं टेंपल रोड पे हूँ। तो लेट्स सी क्या खाने को मिलता है। तो बहरहाल चल रहे हैं फ़िलहाल तो गाइस, ये रहा हीरा चरगा। तो गाइस, हम इस टाइम हीरा चरगा पे हैं। सौंफ नहीं डाल।